फ्रेंड्स, टुडे वी विल सी हाउ टू ड्रॉ स्पैरो। स्पैरो ड्रॉ करने के लिए पहले एक सर्कल। बर्ड्स मतलब सर्कल, तो उसके बॉडी के लिए एक सर्कल और उसके हेड के लिए और एक सर्कल होगा। आप जितने भी बर्ड्स देखोगे ना, इसे ड्रॉ करने के लिए पहले हमें एक रफ़ आउटलाइन बनाना पड़ेगा जो सर्कल से होगा। उसके टेल के लिए एक ओवल शेप्ड बनाना पड़ेगा, तो हम ड्रॉ करेंगे। और फिर थोड़ा वो लाइंस इरेज करके आउटलाइन हम बना लेंगे। एक अभी के लिए एक रफ़ आउटलाइन हम बनाएंगे। ज़्यादा डिटेलिंग मत करना। अपना टाइम लेके करना, धीरे धीरे ठीक ठाक से करना। पेट थोड़ा ऐसा होगा। मैं डिस्क्रिप्शन में रेफरेंस इमेज भी दे दूँगा, अगर आप देखना चाहे तो देख सकते हैं। और इसका जो कलरिंग है वो भी मैं इस वीडियो में दे चुका हूँ, तो वीडियो अंत तक देखना। सो आई यस सो इसका जो आई है वो बीक के एकदम, मतलब उसके बीक के एकदम ऊपर से स्ट्रेट लाइन बराबर पर उसका आई होगा। ये हर बर्ड के लिए बीक के ऊपर के हिस्से से स्ट्रेट लाइन उसका आँख होगा। और हम फटाफट उसके पैर ड्रॉ कर लेंगे। इसके फेदर्स का थोड़ा आउटलाइन मैं बना रहा हूँ। अब ये जो गोल्ड सर्कल्स के आउटलाइन थे वो अब हम इरेज कर लेंगे और थोड़ा डिटेलिंग में हम फिर जाएंगे। ये मेरा फर्स्ट वीडियो ड्राइंग ट्यूटोरियल है। होप करता हूँ आप सभी को पसंद आएगा। ये पहला स्पैरो था। फिर आगे के वीडियो में मैं और भी बर्ड्स ड्राइंग करना आपको दिखाऊंगा, और कलरिंग भी मैं वीडियो के अंत में दे दूंगा। और हर बर्ड के रेफरेंस इमेज आप डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहाँ से आपको मिल जाएगा।
मैं ये वीडियो बहुत बेसिक रखना चाहता हूँ ताकि आप ड्राइंग कर और कुछ सीख सके। तो मैं थोड़ी डिटेलिंग कर लेता हूँ। तो फ्रेंड्स, हमारा ड्राइंग रेडी हो चुका है। अब चलते हैं कलरिंग पर। और ये रहा हमारा कलर, और ये चारों कलर हम यूज़ करेंगे हमारे कलरिंग पर। और एक कलर है येलो, तो ये भी हम यूज़ करेंगे। तो येलो पहले पहले हम येलो दे देंगे, ठीक है। उसके बाद थोड़ा ऑरेंज देंगे, फिर ब्राउन से इसका फेदर्स ड्रॉ करेंगे। इसे स्पीड थोड़ा मैंने बढ़ा दिया है, देखने का कोशिश कीजिए। ये कलरिंग सबसे इम्पोर्टेंट पार्ट है।
Did you like this song and how was it? Please let me know in the comments. फ्रेंड्स, हमारा बर्ड हो गया है कंप्लीट और आई होप आप सबको ये वीडियो अच्छा लगा। थैंक यू। लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। देखते रहिए विंगली आर्ट्स।